अच्छा एक बात बताओ, व्हाट्स योर सीक्रेट ऑफ बीइंग फुल ऑफ लाइफ? I carry so many flavors of life. यही मेरा सीक्रेट है. यू नो व्हाट, आई कैन रिलेट विद इट. जब मेरे डिफरेंट प्लान्स खुलते हैं तभी होता है असली मैजिक. क्यों ना हम इस वैलेंटाइंस डे पर टी और स्नैक्स पार्टी प्लान करें? That's an amazing idea. तुम्हारे चाय की मिठास और मेरे स्नैक्स का चटपटा अंदाज. That will be the best party ever. एग्जैक्टली, हमारी जोड़ी की कुछ और ही बात है. चलो मिलके बनाते हैं सबकी डेट नाइट खास. तो बात पक्की. Let's make our date official.